आखिर पेट में बच्चा किस जर ओल्ड वाइफ कुछ ना कुछ प्रेडिक्ट करती है, क्या पेट के लेफ्ट में या फिर हे गाइज, अगर ऐसा ही कुछ आपके साथ होता है, बच्चों के हलचल से रिलेटेड बहुत सारी जो बातें हैं वो सच में पता चलती हैं, तो क्या वो सारे पॉइंट्स आप जानना चाहती हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैंने अपने और कुछ स्वीट सी सब्सक्राइबर है, इन सब के बेबी किक्स, इनकी मूवमेंट के ऊपर, कौन से महीने में बच्चे की जो पहली हलचल आती है, सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए वीडियो को बनाया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आपके लिए ये पूरी तरीके से समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे की जो हलचल है ये बहुत कुछ चीज़ें बताती हैं। और हाँ, एक मदर के लिए वो टाइम बहुत ही टफ हो जाता है जब बच्चे की हलचल 1 से 2 दिन तक नहीं आती है। ये सेम सिचुएशन मेरे साथ भी हुआ। मैंने कैसे और किस तरीके से अच्छे से हैंडल किया, वो सारी बातें भी इस वीडियो में, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, 4 मिनट के आसपास में वीडियो ओवर होने वाला है। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हे गाइस, मैं हूँ आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम चैनल। पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक करके इस वीडियो पे प्यार की बारिश अपनी ज़रूर कर दीजिए। यहाँ पे बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर, बेबी किक्स आना, ये तो बहुत कह सकते हैं तीसरे या चौथे महीने से आनी शुरू हो जाती है। बच्चे पेट में कहाँ पे ज़्यादा हलचल करते हैं? अगर इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा कि बच्चों का पर्सनल चॉइस होता है कि वो कहाँ ज़्यादा हलचल करें। मोस्टली महिलाएं बताती हैं कि नाभि के नीचे में ज़्यादा से ज़्यादा हलचल हमेशा महसूस होती है। यहाँ गाइस एक तस्वीर लगा रही हूँ, ये तस्वीर है, इसमें बच्चे का हेड डाउन प्रोसेस जो है वो हो चुका है। ये महिला की जो तस्वीर है, इनकी प्रेगनेंसी का 33 वीक से ऊपर चल रहा है, क्योंकि 32-33 वीक के बाद ही बच्चे सर नीचे करते हैं। और जब भी बच्चे सर नीचे कर लेते हैं, देखिए बच्चे का पैर कहाँ है, नाभि के ऊपर, तो ये बच्चा नाभि के ऊपर हलचल करेगा 7वें, 8वें और 9वें महीने में। तो ये जो बनाई हुई चीज़ें हैं ना, ये गॉड की तरफ से है, हमें जस्ट नोटिस करने की ज़रूरत होती है। एक बच्चा जब जब हलचल करता है, बेबी किक्स करता है, वो अपनी माँ को बताता है कि वो बिल्कुल स्वस्थ है। बच्चों के हालांकि अब तो अल्ट्रासाउंड वगैरह हो रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें, डॉपलर से बच्चों के पल्सेस वगैरह भी चेक होते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं मल्टीपल। लेकिन पहले के ज़माने में, उस टाइम भी बच्चे होते थे ना, तो उस टाइम में यही एक तरीका होता था कि बच्चे की अगर हलचल आ रही है तो आसानी से अंदाज़ा लग जाता था कि बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। उस टाइम दाई माँ होती थी, वो बहुत हद तक चीज़ों को हैंडल करती थी, लेकिन वो कोई एक्सपर्ट नहीं होती थी। अगर सिचुएशन बिगड़ती थी तो बिगड़ ही जाती थी। लेकिन अभी के टाइम में कह सकते हैं कि अपडेट समय के अंदर हर माँ और बच्चे दोनों को सुरक्षित बचाया जाता है, चाहे प्रेगनेंसी में कितनी भी बुरी कंडीशन क्यों ना आ जाए। एक बच्चे की हलचल एक दिन के अंदर 3 से 4 बार आती है आमतौर पे, और ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 बार भी आ सकती है। बच्चे जो होते हैं वो 8वें 9वें महीने में कम हलचल करते हैं, क्योंकि माँ का पेट बहुत छोटा पड़ जाता है उनके बेबी किक्स के लिए। बच्चों का वज़न इस टाइम तक 3.5 केजी तक या 3 केजी तक हो चुका होता है। अगर आपके बच्चे की हलचल नहीं आती है तो आप कुछ ठंडा पानी पीजिए, टहलिए, कोल्ड ड्रिंक पीजिए, टहलिए, कुछ मीठा खाइए, मिठाइयाँ खाइए, टहलिए, फिर भी अगर बच्चे की हलचल नहीं आती है तो वहाँ प्रॉब्लम वाली बात हो सकती है। इसलिए ध्यान रखें कि आपके बच्चे की हलचल हमेशा आए, और अगर नहीं आती है तो फ़ौरन अपने डॉक्टर के पास जाएं। ऐसा कैसे हो गया, मेरे साथ भी सेम चीज़ें थी। 2 दिन तक बच्चे की हलचल नहीं आई, मैं डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर ने मुझे पानी की ड्रिप चढ़ाई, क्योंकि पानी की कमी होने के कारण बच्चा फंस चुका था और हलचल नहीं कर रहा था। पानी की ड्रिप चढ़ाने के 2 दिन बाद मेरी नॉर्मल डिलीवरी हो गई, जो कि 40 वीक में हुई थी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, मिलती हूँ आप सबसे कल की ऐसे ही किसी खूबसूरत एक्सपीरियंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।